जॉइंट से आने वाली क्लिक की आवाज जो है वो अगर आपको मुंह खोलते वक्त और बंद करते वक्त दोनों टाइम पे आ रही है तो घबराने की जरूरत नहीं है। ये पॉसिबल है कि कभी आपको जितना खोलना चाहिए आप उससे ज्यादा खोल रहे हैं जॉइंट, इसके लिए वो आवाजें आ रही हैं। अगर आप जॉइंट को जब ओपन कर रहे हैं तब तो आवाज आती है, लेकिन बंद करते टाइम आपको आवाज नहीं आती है, तो ऐसी कंडीशन में आपको अपने नियरेस्ट ओरोफेशियल पेन स्पेशलिस्ट को मिलना चाहिए। और अगर ये आवाज के साथ में दर्द भी हो रहा है तब आपको अपने नियरेस्ट ओरोफेशियल पेन स्पेशलिस्ट को मिलना चाहिए।